गाइस, राधे राधे। हम आपको बताएंगे कि आज आया था गोरखपुर में अर्थक्वेक। हमें तो फील हुआ नहीं, लेकिन हमारी भाभी को फील हुआ और आपको बताएंगे कौन सी चीज़ थी जो हिल रही थी। और ये कब आया था? सुबह में 6:50 पे। पूरा बड़ी तेज था। देखिए, यही था वो झूमर जो हिल रहा था अर्थक्वेक आने पे। काफ़ी दिनों बाद हमारा वीडियो आया है, और अगर आपको भी अर्थक्वेक फील हुआ है तो कमेंट में बताइएगा। तब तक के लिए